नमस्कार वेलकम टू ओडिशा ई पाठशाला। पिला माने आज मैं पढ़ा जाऊँगी क्लास 5 और पंचम श्रेणी इंग्लिश विषय लेसन 1 जे आम मेन लेसन रही जार ना हूँ रेन। आम जानी पिला माने रेन को आम कौन कही था वर्षा। तेज आम जानी रेन ओडिया हूँ वर्षा। तेज आपण मैंने जानी ये आजिकल भाद्र मास चलती माने वर्षार पाग आम सब देखुचे वर्षा हो तेणु ये वर्षा विषय आज आसतु गोटे लेसन पढ़ा। तेज देखने ये वर्षा विषय कौन कही यही पदटी आम पढ़ी पदरे कही कौन रेन रेन गो अवे लिटिल जॉनी वांट्स टू प्ले कम अगेन अनदर डे। तेज प्रथम कौन कही रेन रेन वर्षा वर्षा गो अवे तमें चली जाओ ए लिटिल जॉनी गोटे छोट पिला तुम भली जहाँ ना हूँ जॉनी वांट्स टू प्ले खेल चाहूँगी कम एगेन पुणी थे आस अनदर डे गोटे अन्य दिन तुम्हें पुणी आस। आउ थे बुझीना से कौन कही रेन रेन वर्षा वर्षा गो अवे चली जाओ तुम्हें एबे लिटिल जॉनी गोटे छोट पिला जॉनी तुम भली वांट्स टू प्ले खेल चाहूँगी कम एगेन पुणी थे आस अनदर डे अन्य दिन रे। तेबे एथर आम जानले ताले एथर आम देखिपारे कौन सब कष्ट शब्द तुम मानक रही पार। रेन माने आम जानले वर्षा गो माने जीवा आवे माने दूर को जॉनी आम देखिले ना लिटिल माने छोट वांट्स माने चाहिबा प्ले माने आम जानि खेलिबा कम एगेन माने आसीबा एवं एगेन माने पुणी थरे एवं अनदर डे माने अन्य दिन। तेबे अनदर माने अन्य एवं डे माने आम जानि दिन। तेबे यह थिला आपण मानकर केतेक कष्ट शब्द। तेबे यही विषय पढ़ सारा पर तुम मन किसी क्वेश्चन आंसर देती क्वेश्चन को आपण मन तार आंसर लिखिए। तेबे प्रथम क्वेश्चन को जीवा। प्रथम क्वेश्चन देजी हु सेज रेन टू गो अवे ताले किए कहिछि रेन को जीवा पई द पोएट और द मदर और द फादर ऑफ जॉनी। ताले जॉनी रा माँ कहिसंती कि बापा कहिसंती कि पोएट एठी कहिसंती तार जी से कवि जो कविता लिखिं से कहते रेन को जावाई। तेणु आम जापे जे पोएट कहते जावाई। तेणु यार आंसर आम केमती लिखिपर यार आंसर आम लिखिपर एमती हु सेज रेन टू गो अवे। तेज आम कहीपर द पोएट सेज रेन टू गो अवे। ताले यह आम फर्स्ट क्वेश्चन आंसर। तो सेकंड क्वेश्चन कौन रही व्हाई डज सी और ही वांट रेन टू गो अवे। से कहीं चाहूला रेन टी पलाओ बोली कारण आम जानीचे से कहीं चाहूला कारण जॉनी खेल चाहूला। ताले आम कहीपर सी और ही वांट्स एटार वांट्स रेन टू गो अवे because little Johnny wants to play। जेहेतु सी खेल चाहूला से चाहती वर्षाटी एबे न हो बा पलि जाए तेणु से वर्षा को कहते अन्य दिन आसवाई। परवर्ती क्वेश्चन देजी हु विल कम एगेन अनदर डे। तेले पुणी थे किए आसब अन्य दिन में आम जानी से रेन को कहला बा वर्षा को ताले आम कहीपर रेन और द रेन कम एगेन अनदर डे तो यार आंसर हो द रेन। तेबे ये थला हमर फर्स्ट लेसन 1 रो फर्स्ट प्री रीडिंग आम पढ़ले। प्री रीडिंग पर तुम मेन टेक्स्ट ये देदेला सेसन 2 ए वाइल्ड रीडिंग पुणी थे से रेन विषय आपण मन गोटे कविता देछि से कविता चलतु पढ़नबा। कवितार कही द रेन इज रेनिंग ऑल अराउंड। ताहले द रेन इज रेनिंग ऑल अराउंड इट फॉल्स ऑन फील्ड एंड ट्री इट रेन्स ऑन द अम्ब्रेलाज हियर एंड ऑन द शिप्स ऑन सी। ताले कौन कही द रेन इज रेनिंग ऑल अराउंड
ବର୍ଷାଟି ସବୁଆଡ଼େ ହେଉଛି, ଅଲ୍ ଆରାଉଣ୍ଡ ମାନେ ସବୁଆଡ଼େ, ମାନେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଜାଗାରେ ହେଉଛି। ଇଟ୍ ଫଲ୍ସ ଅନ୍ ଫିଲ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ଟ୍ରି, ତାହେଲେ ଆମେ ଜାଣିଛେ ସେ କ'ଣ କହିଛି, ଇଟ୍ ଫଲ୍ସ ଅନ୍ ଫିଲ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ଟ୍ରି, ତାହେଲେ ଫିଲ୍ଡ ମାନେ ଆମେ ଜାଣିଛେ ପଡ଼ିଆ ଏବଂ ଟ୍ରି ମାନେ ଗଛ। ତେବେ ଏହା କେଉଁଠି ପଡ଼ୁଛି, ଫଲ୍ ମାନେ ପଡ଼ିବା, ତାହେଲେ ଏହା ଫିଲ୍ଡ ମାନେ ପଡ଼ିଆ ଉପରେ ଏବଂ ଗଛ ଉପରେ ପଡ଼ୁଛି। ଇଟ୍ ରେନ୍ସ ଅନ୍ ଦ ଅମ୍ବ୍ରେଲାଜ୍ ହିୟର୍, ଆଉ ଏଠାରେ ଯେଉଁ ଅମ୍ବ୍ରେଲାଟି ଦେଖୁଛନ୍ତି ଚିତ୍ର ଦେଖେଇଛି ସେ ଅମ୍ବ୍ରେଲାରେ ମଧ୍ୟ ପଡ଼ୁଛି, ଅମ୍ବ୍ରେଲା ମାନେ ଛତା। ଆଣ୍ଡ ଅନ୍ ଦ ସିପ୍ସ ଆଟ୍ ସି, ସମୁଦ୍ରରେ ଯେଉଁ ବଡ଼ ବଡ଼ ଜାହାଜ ମାନେ ଯାଉଛନ୍ତି ଜାହାଜ ଉପରେ ମଧ୍ୟ ବର୍ଷା ପଡ଼ୁଛି। ତାହେଲେ ଆମେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଷ୍ଟାଞ୍ଜାରେ ଆମେ ଦେଖିଲେ ରେନ୍ଟି କେଉଁଠି କେଉଁଠି ପଡ଼ିଛି, ରେନ୍ ପଡ଼ିଛି ଫିଲ୍ଡ ଉପରେ ମାନେ ପଡ଼ିଆରେ, ଟ୍ରିରେ ଏବଂ ସିପ୍ସ ଇନ୍ ଦ ସି, ଏବଂ ଜାହାଜ ଯେଉଁଗୁଡ଼ିକ ସମୁଦ୍ରରେ ଅଛି। ସେକେଣ୍ଡ ଷ୍ଟାଞ୍ଜାକୁ ଆସ ଦେଖିବା। ସେକେଣ୍ଡ ଷ୍ଟାଞ୍ଜାରେ ରହିଛି ରେନ୍ ଅନ୍ ଦ ଗ୍ରୀନ୍ ଗ୍ରାସ୍, ରେନ୍ ଅନ୍ ଦ ଗ୍ରୀନ୍ ଗ୍ରାସ୍ ମାନେ ବର୍ଷା ପଡ଼ୁଛି ସବୁଜ ଘାସରେ। ଆଣ୍ଡ ରେନ୍ ଅନ୍ ଦ ଟ୍ରି, ଏଠାରେ ମଧ୍ୟ ଗଛରେ ପଡ଼ିଛି। ଏବଂ ଆଣ୍ଡ ରେନ୍ ଅନ୍ ଦ ହାଉସ୍ ଟପ୍, ଏବଂ ଘର ଉପରେ ହାଉସ୍ ଟପ୍, ବଟ୍ ନଟ୍ ଅପନ୍ ମି, କିନ୍ତୁ ମୋ ଉପରେ ଏହା ପଡ଼ିନାହିଁ। ତେବେ ସେକେଣ୍ଡ ଷ୍ଟାଞ୍ଜାରେ ଆମେ ଦେଖୁଛେ ବର୍ଷାଟି କେଉଁଠି କେଉଁଠି ପଡ଼ିଛି, ଗ୍ରୀନ୍ ଗ୍ରାସ୍ରେ, ଟ୍ରିରେ ଏବଂ ହାଉସ୍ ଟପ୍ରେ, କିନ୍ତୁ କାହା ଉପରେ ପଡ଼ିନି, ନଟ୍ ଅପନ୍ ମି। ଏଠାରେ ମି ଏ ଚାଇଲ୍ଡ ହେଇପାରେ କିମ୍ବା ପୋଏଟ୍, ଯିଏ ନିଜେ ଯଦି ଚାଇଲ୍ଡ ଭାବରେ ନିଜକୁ ଭାବି ନେଇଛନ୍ତି, ତେଣୁ ଆମେ ଏଠି ମି ଜାଗାରେ କହିପାରିବା ଏହା ଚାଇଲ୍ଡ ଅର୍ ପୋଏଟ୍। ଓକେ, ତେବେ ଆସ ଏ ଆମର ଷ୍ଟାଞ୍ଜା ସରିଗଲା। ଏବେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆନ୍ସର୍ ଦେଖିନେବା। क्वेश्चन आंसर देती व्हाट इज द पोएम अबाउट, यही पोएमटी क्यों विषय तेज आम जाने ये पोएमटी आमको रेन विषय कही, तेणु आम यही रेन विषय लिखापी आम कहीपर आंसर द पोएम इज अबाउट द रेन, यह रेन विषय अटे। ताले ये जो आम फास्ट क्वेश्चन आंसर। तब सेकंड क्वेश्चन जावा। सेकंड क्वेश्चन से रही व्हेयर डज इट रेन, यह केउठारे वर्षा होइथिला, से द प्लेसेस और थिंग्स, ताले ये आम प्लेस किंबा जे कोनसी गोटे स्थान ना किंबा थिंग्स माने जो जगार पड़ची ता ना कहि परिबा। ताले आम जानचे से कोडी कोडी पड़थिला, प्रथम से पड़थिला आम जानथिले फील्ड माने से पड़िया रे पड़थिला, ट्री रे पड़थिला, शिप्स ऑन द सी, तेणु शिप्स हे जिवो, ये थिला हमर फर्स्ट आंसर रे। एवं सेकंड स्टेंजर कौन रही ग्रीन ग्रास एवं से ट्री, तेणु आम ट्री ना लिखि सारी, एवं आउ गोटे पड़ता हाउस टॉप, तेणु यही स्थान मानक आम देखीचे जे रेन टी पड़ता, तेणु लिखिपारे आम इट रेन्स ऑन तापरे ए फील्ड, ट्री, शिप्स, ग्रीन ग्रास एंड हाउस टॉप, यह है सेकंड क्वेश्चन आंसर। तेरे थर्ड नंबर क्वेश्चन देती व्हाई डज नॉट इट रेन ऑन द चाइल्ड और द पोएट, ताले यह चाइल्ड बा पोएट को ऊपर कहीं पड़नी, आम ये कहीपर कारण चाइल्ड एवं पोएट घर भितर थे। आम देखिपारे ये से जो पिलाटी रही आम जो पिलाटी देखुचे या से घर भितर ता माँ पाखे रही, तेणु ताऊपर पानी पड़ूना, तेणु आम कहीपर व्हाई डज नॉट इट रेन ऑन द चाइल्ड और द पोएट, ताले आम कहीपर इट does not rain on the child because the child, ओके किसी जगह कर देबा हम देखि परिबा, it does not rain on the child because the child is in the house, the child is in the home or in the house, लिख परिबो in the house, तेणु से हाउस भीतर रही ता ऊपर पानी पड़ला नहीं बा वर्षा पड़ला नहीं। तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन देती हाउ मेनी टाइम्स रेन इज यूज्ड इन द पोएम, यही पोएम रे
रेन जो वार्ड रही है केथर यूज होती तेणु आम देखने केथर यूज होती प्रथम ये देखिले रेन फास्ट माने 1 तब आउ थे रही रेनिंग रे रेन 2 तापर एपटे आम देखुचे इट रेन्स 3 4 5 6 तेणु आम देखुचे 6 टाइम्स रेन वर्ड टी काउंट होती तेणु आम ये आंसर लिखिपर हाउ मेनी टाइम्स रेन इज यूज्ड इन द पोएम तो आम लिखिपर 6 टाइम्स रेन इज यूज्ड इन द पोएम ताले ये 6 थर ये रेन वर्ड टी यूज होती पोएम रे। 5 नंबर क्वेश्चन रे कहिछि हु इज मी इन द पोएम तो पूर्व कहि सारछि एठारे मी काहा को रेफर करूछि चाइल्ड और पोएट को तेणु आम ये लिखिपर चाइल्ड और पोएट इज मी इन द पोएम और मी रेफर्स टू चाइल्ड और द पोएट एमती आम आंसर लिखिपर तेणु तापर पोस्ट रीडिंग सेसन 3 रो किछि VMDT देछि जोटा हमर करबा आवश्यक नहीं तो MCQ देछि हम जानचे रेन इज रेनिंग ऑन फील्ड ट्री कि इन मेन इन शिप्स और रिवर तो आम आपको लिखिपर फील्ड आंसर लिखिपर रेन ड्रॉप्स डू नॉट फॉल ऑन क्या पड़ना था आम जानचे द पोएट और द चाइल्ड उपर पड़ना था तेबे सेकंड बी रे देछि लिस्टेड बिलो आर सम वर्ड्स पुट देम अंडर 2 स्टैंडर्ड्स तेरे स्टांजर्स रे आम टेक्स्ट अनुसार देखिए प्रथम स्टांजर 1 आम जानचे क्या ऊपर पड़ता स्टांजर 1 आम देखिए ट्री ऊपर पड़ता तेबे एवं आउ पड़ता शिप्स ऊपर एवं सी ऊपर एवं सेकंड स्टांजर आम देखते हाउस टॉप ग्रास एवं फर्स्ट स्टांजर अम्ब्रेला रही तेबे फर्स्ट स्टांजर आमर जहाँ जहाँ रही आम देखिपर फर्स्ट स्टांजर आम देखुचे फील्ड ऊपर पड़ी ट्री ऊपर पड़ी अम्ब्रेला शिप एवं सी तेबे यही 4टी जिनस ऊपर पड़ी आम देखी ना कौन कोट रही आम देखिपे ये रही ट्रीज अम्ब्रेला शिप्स एंड सी तेबे यही 4टी रही स्टांजर 1 रे बाकी जो हाउस टॉप और ग्रास रहा ताहा रही स्टांजर 2 रे तेले सेशन 4 लिसनिंग आवश्यक नुह स्पीकिंग एवं तापर रही वोकाबुलारी मध्य आपन रही गिवन बिलो आर सम वर्ड्स and there are words hiding inside each of these words you can get them by separating the letters ताले जो on को आम सेपरेट करी किछि शब्द जमते आम लिखि परिबा जेंति से एठी होछि टॉप ताले आम लिखि परिबा पॉट हे परिबो टू हे परिबो एही परि आम शब्द खोजिबार रही छि रेन आम देखुछि इन लिखि परिबा एमती गोटे निखा वर्ड लुचि रही छि ताधर हमको खोजिबार रही छि ताले द रो आम पाई परिबा ही ओके तो एथरे किछि वर्ड आम पाइले एटी गला यूजेस रे हम देखुचे हमको कॉलम ए एवं कॉलम बी देछि एवं देखियार अछि आम कहा को केउ थरे लगेले ताहा ठीक भाव में मैच करिवो त हम देखि पड़ुचे बिग हाउस हे परिबो टॉल ट्री हे परिबो ग्रीन फील्ड एवं ब्लैक अम्ब्रेला तबे ये हेजिबो 6 नंबर आम यूजेस रो क्वेश्चन आंसर तबे 7th नंबर देछि आम केमति किछि सेंटेंस लिखिबा एमति राइट 4 सेंटेंस यूजिंग वर्ड्स मैच्ड ये ऊपर आम जमी मैच कले ताकू आम लगे किसी सेंटेंस लिखा किपरि गोटे एग्जांपल देछि आम कहते बिग हाउस होता तेणु से कहला द हाउस इज बिग एवं आम कहते टॉल ट्री ताले आम कह द ट्री इज टॉल सेकेंड देखते ग्रीन फील्ड कहीपर द फील्ड इज ग्रीन तापरे फोर्थ आम देखते ब्लैक अम्ब्रेला कहीपर द अम्ब्रेला इज ब्लैक ताले ये थिला हमर किछि क्वेश्चन 7th नंबर रे राइटिंग बाय तेबे तापर सेशन 7 ने आपन ऊपर किछि क्वेश्चन देइतला सेही पर अब सेशन 7 ने मने किछि क्वेश्चन आपन देछि तारा आंसर करिया पे हम जदि मु आपन माने जहा जहा सेते पढेली सेते आपन माने जानि चंदी तार सेशन 7 रे क्वेश्चन आंसर निया देबे करबे आ किछि डाउट रहि छि ताले कमेंट बॉक्स रे निया जणेबे एवं ता परे फॉलोअप लेसन्स रहि छि ताहले एति थिला हमर लेसन फर्स्ट मेन लेसन हम जो देखुचे रेन विषयटी और रेन विषय लेसन 1 जोटा मु आपण माने भलार बुझी सारछि एपन आपण मानकर होमवर्क रहिला जे आपण माने एही 7 जो सेशन 7 रो फॉलोइंग क्वेश्चन रहि छि आपण माने भल भाबरे करि नियंतु एवं करथिबा परे जहा भी सब डाउट होछि आपण माने मते कमेंट बॉक्स रे मध्य जणाई परिबे ओके सेति पर्यंत धन्यवाद।